दोस्तों आज का काफी चर्चित सवाल है कि कोरोनिल के विज्ञापन के लिए आयुष मंत्रालय ने पतंजलि को क्यों रोका। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पतंजलि के अतिरिक्त और भी बहुत सी प्रसिद्ध और दिग्गज कंपनियां दवा बनाती हैं। उसमें से कुछ हर्बल और ज्यादातर एलोपैथिक दवा कंपनियां हैं जो दिन रात मेहनत करके कोरोना महामारी की रोकथाम और इलाज हेतु दवा टीका के अनुसंधान में लगे हुए हैं। चूंकि बाबा रामदेव जी सरकार के बड़े समर्थक के साथ साथ एक बड़े बिजनेसमैन भी हैं, इसलिए नियमों को नजरअंदाज करके दवा का प्रचार प्रसार शुरू कर दिए हैं। जैसा कि सबको ज्ञात हो गया है कि पतंजलि ने इस दवा का नाम कोरोनिल रखा है और बाबा रामदेव का दावा है कि यह दवा 100% रिकवरी देती है। इससे महज 3 दिन में 65% मरीजों को ठीक किया गया है और 7 दिन में ये दवा 100% रिजल्ट देगी। सरकार के आयुष मंत्रालय के गाइडलाइन के अनुसार कोई भी दवा निर्माता कंपनी कोरोना महामारी के टीके या दवा का कोई बाजार में तब तक नहीं बेच सकती जब तक ICMR इसकी इजाजत नहीं देती। दोस्तों पतंजलि ने कहीं न कहीं नियमों की अनदेखी की है और बिना आयुष मंत्रालय के लिखित अनुमति के दवा बनाने का दावा एवं इसका प्रचार प्रसार भी कर रही है, जिसके कारण सरकार ने फिलहाल इस पर रोक लगा दी है। Closed doors, I'm a fool for your love.